वीडियो में साउंड इफेक्ट कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है वो आप लोग ये 2 क्लिप देख के समझ जाओगे। ये पहला क्लिप देखो। और ये दूसरा क्लिप। इसी तरह का 50 से ज्यादा साउंड इफेक्ट आप लोग को बिल्कुल फ्री में देने वाला हूं। बस आप लोग को इस वीडियो को अपने 3 दोस्तों को शेयर करके आप लोग मुझे कमेंट करो साउंड इफेक्ट। इसका लिंक आपको डायरेक्ट डीएम कर दूंगा, बट लिंक सिर्फ फॉलोवर को ही जाता है, इसलिए फॉलो कर लेना। अगर लिंक नहीं जाता है तो बायो में टेलीग्राम है, उसको ज्वाइन कर लो।